अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये बुश की डिश वाशर आई है मेरे पास। इसको ऑन करते हैं, इसमें एक एरर आ रहा है तो आपको चेक कराते हैं कौन सा एरर है। ये इसको बंद किया, एक दफ़ा ऑन किया, ये देखें ये स्टार्ट का बटन नहीं कर रही। फॉल्ट को देखने के लिए ना एंड तक वीडियो को लाजमी देखा करें। इसकी मैंने ये वाली किट भी चेक की है, ये साइड पे जो लगी होती है वो भी ओके है, ये भी ओके है सारा, ये बटन भी ओके है, ये देखें सारा ओके है। ये देखें अभी भी काम नहीं कर रहे। इसके ना यहाँ पे मैग्नेट लगा होता है डोर का, वो इसका ख़राब है। ये देखिए अभी देखें मैं अंदर काम कर रहा चल रहा हूँ। ये देखिए अभी चल गई है मशीन, ये आवाज़ भी आएगी, ये आवाज़ आ गई आपको। ये इधर मैंने मैग्नेट लगाया और ये सेट ओके हो गया, अभी चल रहा है। अभी इसके प्रोग्राम को कैंसिल करूँगा मैं, ये देखें हो जाएगा, पहले नहीं होता था। ये देखें अभी कैंसिल हो गया, दोबारा नया प्रोग्राम किक का लगाऊं, ये चल रहा है। ये देखो अभी 40 मिनट 44 मिनट पे किक आ गया, नए वीडियो लाजमी। ये देखें अभी चल गई, ये अल्हम्दुलिल्लाह ओके हो गई है। ज़्यादा वीडियो चैनल